With the festive season here, I sure am facing some fancy queries. The other day, someone asked me a question which every human being has been asking since centuries. What is life? This question can hold the world record for the most number of answers. But in my opinion, life can be described in just three words. It goes on. You see, life is like looking for your phone. Most of the time, it's in your hands. Hello and welcome back to all you beautiful people to another episode of the show that you've showered with so much love. The Oppo F17 Pro presents the Love, Laugh, Live show. We have a super exciting show baked and ready for you guys, and it sure is going to be a lot of fun. Our guest for today is someone who's made everyone fall head over heels in love with him and his voice. With just one blockbuster track, he changed the course of the Hindi music industry, and then he followed the trend with one after the other beautiful melodies. He asked the entire nation, "Sun raha hai na tu?" And everyone replied with a definite and resounding yes. Please welcome the one who mesmerized us with Galiya, and after hearing just his voice, everyone had only one thing to say. Dil cheez tujhe de di. The very talented and soulful Ankit Tiwari. Interesting, very interesting. Thank you so much. Thanks. So lovely to have you on the show. Now, first up, I always ask every guest who comes on the show. This is a Love, Laugh, Live show. How's life these last few months? So, most of the time, hum sab ghar pe hi the. You know, I had a really good time with my family, with my daughter, with my wife. You were in Bangalore during the entire lockdown. Last three months, yeah. And अच्छा time रहा और कुछ चीजें अच्छी नहीं रहीं. मेरी wife के dad expire हुए. So पिछले month. तो मतलब of course जैसे आपने बोला था कि life just you know वो जाती रहती है. Life goes on. तो मैंने भी ये रियलाइज़ किया और काफ़ी चीज़ों को बहुत नज़दीक से समझा. That's right. ज़िंदगी को नज़दीक से समझने की कोशिश की. मुझे लिटरली रियलाइज़ हुआ कि जाना बहुत ईजी होता है. हमें कोई छोड़ के चला जाता है तो बहुत ईजी है, लेकिन हम टफ टाइम यू नो बर्दाश्त करते हैं उसके बाद. तो ऑफकोर्स मैंने एक्चुअली बहुत सीखा, और मैंने ये सीखा कि जब तक भी मैं हूँ यहाँ पर आप सबके साथ, अपनी फैमिली के साथ, तब तक मुझे वो सब कुछ करना है जो मैंने सोचा हुआ है. जो मेरा डिसीजन है कि यार मुझे ये करना है. मुझे नहीं पता कि वो किसी के लिए अच्छा है या किसी के लिए नहीं अच्छा है. हाँ, मैं ऐसी चीज़ें करना चाहूँगा जिससे कि सामाजिक तौर में किसी को तकलीफ ना हो, बट वो यू नो आई वॉन्ट टू डू. सो गलिया, एज वी ऑल नो, ब्रोक ऑल रिकॉर्ड्स, टॉप्ड ऑल द चार्ट्स, बट वी ऑल्सो सॉ वेरी रिसेंटली अ पोस्ट फॉर एक विलन. What are you feeling? Are you feeling like pressure? Are you feeling nervous? Are you feeling excited? What's the story? I'm just feeling nothing actually. I want to do my work, my original things. I personally I really don't want to do remix gana leke. Mujhe pata nahi, maza nahi aata hai wo karne mein. As a musician mujhe lagta hai ki maine kuch मेरा इन्वॉल्व बहुत कम रहा गाने के साथ. राइट. सो सिमिलरली अगर मैं अपना गाना करता हूँ कभी इन फ्यूचर, मैं अपना गाना, मेरा गाना ऐसा कुछ मिलता है मुझे कि उस फिल्म से रिलेटेड है और मैं कर रहा हूँ, तो ऑफकोर्स मुझे खुशी होगी कि चलो मैं अपना ही गाना कर रहा हूँ. बाकी या आई एम रियली एक्साइटेड फॉर विलन टू. नाइस. कि कहीं ना कहीं अगर जाना मुझे लोगों ने तो थैंक्स टू मोहित सूरी भट्ट साहब, Mukesh ji. We're going to talk about all of that. Yeah. But before that, your song Koi Aur Hai received a lot of love from the audience. Is there something you want to say about it? I mean, aapko itna pata hai, ye bahut acha lag raha hai mujhe. Ji, sab kuch pata hai. Hamari research team bahut tagdi hai. Aur hum aapke bare mein kya kya nahi jante. Ye to waqt batayega. So koi aur hai, or it's a non film. Mujhe isme ek achhi baat ye lagti hai ki main सिर्फ इसमें एज अ सिंगर ही हूँ, क्योंकि यू नो मोस्टली मैं कंपोजर सिंगर रहता हूँ
गानों में, बट मुझे इसमें ये बहुत अच्छा लगा कि किसी ने मुझे इस काबिल समझा कि यू नो वी शुड कॉल अंकित एज अ सिंगर. सो दिस इज मेरे लिए बहुत अच्छा लगा. मुझे मतलब ये फील बहुत अच्छा होता है कि मैं सबको बताना चाहता हूँ कि हाँ मैं गा सकता हूँ, प्लीज मुझे बुलाओ एज अ सिंगर. वो बहुत कम होता है मेरे साथ. यू वर अमंग द फ्यू आर्टिस्ट्स हु रिलीज्ड अ डिसेंट अमाउंट ऑफ वर्क इन दीज वेरी डिफिकल्ट टाइम्स, बी इट सड़क टू, बी इट मलंग और योर ओन एल्बम. डू यू थिंक देयर वाज अ डिफरेंट रिस्पॉन्स टू योर वर्क इन दीज टाइम्स दैट वी आर लिविंग इन? सी मुझे जब मेकर्स के साथ बात होती है तो आपका कुछ भी रिलीज़ हो रहा होता है जैसे मलंग और मे बी सड़क टू, तो समझ नहीं आता है कि क्या होने वाला है कि कैसे होगा. तो मुझे ऐसा पता चला है, मुझे ऐसा बोला गया कि गाने तो वैसे रिलीज़ होंगे जैसे होते थे, यू नो जितने भी ऐप्स हैं उस पर आएगा, उसमें तो कोई अलग नहीं है. फिल्म सिर्फ रिलीज़ होगी OTT प्लेटफॉर्म पे, ये अलग हुआ. तो मैंने कहा रियलाइज़ किया, मैंने कहा हाँ एक्चुअली फैक्ट है, गाने तो वैसे रिलीज होंगे जैसे होते हैं, लेकिन फ़र्क है. हाँ ये माइंडसेट है एक्चुअली. मुझे ऐसा लगता है कि OTT पे कोई फिल्म आ रही है, ये मैंने रियलाइज़ किया, मैं शायद गलत भी हो सकता कि फिल्म चली नहीं चली, क्योंकि फिल्म रहती है, मैं आज भी देख सकता हूँ कोई भी फिल्म. बट म्यूज़िक का क्या होता है कि यू नो फोन, गाने फ़ोन में आना बहुत ज़रूरी होता है. आप डाउनलोड करके अपने फ़ोन पे रख के आपकी जो पर्सनल प्लेलिस्ट है उसमें आपने कितनी बार उसको सुना, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो व्हाई वुडंट दैट हैपन फॉर अ फिल्म दैट आई रियली डोंट नो OTT प्लेटफॉर्म. आई रियली डोंट नो ये क्या, मुझे लगता है माइंडसेट है. अभी वही फिल्म यू नो हॉल में रिलीज होती है और फिर इंतजार होता है कि अच्छा ऐसा होने वाला है, फिर ऐसा होने वाला है, और म्यूजिक आएगा फिर हम सुनेंगे. वो चीजें नहीं हुई, बट ऑप्शन भी नहीं है कुछ कि हमें ऐसे ही यू नो फिल्म रिलीज करनी पड़ेगी. तो मुझे लगा कि यार ये कुछ अलग सा है. और इसी बीच अगर आप ध्यान दो तो नॉन फिल्म ज़्यादा चल गया, ज़्यादा गाने वो सुने जा रहे हैं, ज़्यादा गाने सिंगल्स बहुत बन रहे हैं सिंगल्स. अच्छा सेम टाइम वो गाने वैसे रिलीज़ होने हैं, लेकिन शायद माइंडसेट ऐसा है कि पॉप म्यूजिक को ऐसे सुनेंगे और फिल्म को ऐसे सुनेंगे. स्पीकिंग ऑफ सिंगल्स, ये दुश्मन इज अ सॉन्ग दैट्स वेरी क्लोज टू योर हार्ट एंड इट आल्सो हैज अ वेरी स्पेशल DOP. Who's the opposite of Dushman? Yeah. Your Dushman. Opposite. So tell us a little bit about that and how did that come about? So, वो ऐसा वक्त कुछ करने को था ही नहीं यार. मतलब ऐसा था कि क्या करें, बैठे हैं, खाना खा रहे हैं, पुट ऑन कर रहे हैं, और क्या किया जाए, क्योंकि मेरा खुद का म्यूजिकल सेटअप भी फंस गया था मेरे ऑफिस में, जो जहाँ से मैं ला नहीं सकता था, अलाउ नहीं था. तो जिसने मलंग फिल्म में मेरा एक गाना लिखा है, उसका नाम है प्रिंस जी. तो अब राइटर तो राइटर ही होता है, उसने मुझे थॉट्स भेजे. जब मैंने पढ़ा तो बहुत फैक्ट लिखा हुआ था और बहुत सही लिखा हुआ था, बस बात ये थी कि मैं उसको कैसे करूँ, मेरे पास कुछ है ही नहीं. राइट. तो थैंक्स टू गॉड की मुझे पता चला कि जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ पे एक प्रोग्रामर है आपकी बिल्डिंग में. हाँ. जिसका सेटअप उसने अपने घर पे ही करके रखा है, होम स्टूडियो बना के रखा है. और मैं गया, उसका नाम प्रतीक है. मैंने कहा प्रतीक यू नो मेरा मन हो रहा है मैं ऐसे ही कुछ करूँ, बहुत खाली बैठ गया बहुत दिनों से. तो उसने कहा अंकित भाई प्लीज़ कम, जो करना है आप कर लो, स्टूडियो ले लीजिए. तो मैंने एक्चुअली मैंने सिर्फ जैसे अनप्लग होता है ना, मैंने लिटरली पियानो के कॉर्ड्स लिए, चार वेरिएशन थे दैट सेट से. मैंने ज़्यादा कुछ किया भी नहीं क्योंकि टाइम भी नहीं था जी. और उतने वेरिएशन पे मैंने वो कंपोजिशन अपनी बैठाई, उसमें मैंने डब किया. मैंने उसको बोला एक अच्छा सा मिक्स करके मुझे भेज देना. मैंने सुना, अच्छा लगा. मैंने अपनी वाइफ को बोला कि गेट बिहाइंड द कैमरा मैम, यू हैव अ जॉब. मैंने उसको बोला यार तुम कर पाओगी? कहती थी मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं है कैसे क्या करते हैं. मैंने कहा कुछ करना नहीं है, बस जितना मैं पतला और अच्छा दिख पाऊँ वहीं पे रखना कैमरा, वो एंगल रखो बस. बस मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ, व्हाट इज योर व्यू ऑन ऑनलाइन शोज एंड कॉन्सर्ट्स जो आजकल बहुत हो रहे हैं? सो मैं ऑफ कोर्स बहुत जगह ऐसी बातें हुई हैं और मैंने जो किया है, मैंने दो से तीन किया है, ज़्यादा नहीं किया. ओके. मैंने कुछ हाफ एन आवर और मे बी 45 मिनट्स के लिए मैं लाइव गया हूँ और मैंने
अपने पियानो के साथ ऐसे ही परफॉर्मेंस दिया. तो वो एक्सपीरियंस बाकी है मेरा, अभी तक किया नहीं मैंने. आई डोंट नो कैसा होगा. ऑल द बेस्ट फॉर आपका जो पहला वाला जब होगा. वी ऑलरेडी आर इन द जोन टू हैव अ ग्रेट कन्वर्सेशन विद अंकित तिवारी. डोंट गो एनीवेयर, एज इन आवर नेक्स्ट सेगमेंट वी आर गोइंग टू गेट टू नो मोर ऑन हिज लव लाइफ. ओनली ऑन ओप्पो F17 Pro प्रेजेंट्स द लव लाफ लिव शो आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक. तो म्यूजिकल टैलेंट्स के साथ यू डिड ट्राई टू इंप्रेस. शादी के बाद उसने बोला कि यार मैं तो तुमसे मिलने आई थी सिर्फ. एक पिक्चर क्लिक होती है मैं चली जाती. What? Welcome back, all of you, to the ultimate talk show of all time. Oppo F17 Pro presents the Love, Laugh, Live show. I am Mandira Bedi here with Ankit Tiwari, ready to know what love means to him. Now, for someone who sings, composes such romantic songs, you didn't even ever try to impress the girls in college. Like, why? Because. मैंने कभी भी अपनी कॉलेज लाइफ, स्कूल लाइफ में कभी नहीं गाया. Oh, really? कभी नहीं गाया. So, अभी मुझे ऐसा लगता है कि मैं म्यूजिशियन, या ऐसा डेस्टिनी डिसाइड क्यों किया कि मैं म्यूजिशियन ही बनूं. मैंने सीखा, प्रॉपर सीखा. हमारे, आई एम फ्रॉम उत्तर प्रदेश, तो हमारे उधर यूपी में बोलते हैं कि गुरु शिष्य परंपरा से सीखना बहुत अच्छा होता है. Okay. और वो परंपरा क्या होती है कि एक रूम में सिर्फ आप और आपके गुरुजी हैं और कोई होना नहीं चाहिए. तो वैसे सीखा है मैंने. बट प्रोफेशनली कभी भी मुझे डर लगता था गाने में. सीखने में अच्छा लगता था मुझे, गाने में हमेशा डर लगता था. और मुझे लोगों के सामने तो और डर लगता था. अगर मैं यहाँ पे हूँ और ऐसा बोला जा रहा है कि हाँ चलो गाओ, तो मुझे पता है कि ये सब मुझे देख रहे हैं, तो वहाँ पे मैं नहीं कर सकता हूँ, फिर मैं कुछ नहीं कर सकता. तो क्या किया आपने लड़कियों को इम्प्रेस करने के लिए? अच्छा, वैसा तो क्वेश्चन एक्चुअली वो है. गाया नहीं, ठीक है. मैंने क्या किया, मैंने उसके अलावा बहुत गाया नहीं, उसके अलावा सब कुछ किया. मैंने हारमोनियम प्ले किया, मैंने पियानो प्ले किया. तो म्यूजिकल टैलेंट्स के साथ यू डिड ट्राई टू इम्प्रेस द गर्ल्स. ऑफ कोर्स, ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती थी, वो हो जाता था. सो टेल अस अबाउट पल्लवी, योर बेटर हाफ. व्हाट इज इट दैट यू लाइक द मोस्ट अबाउट हर? ओके, सो उसने मुझे कभी भी इम्प्रेस नहीं किया. ये मुझे बहुत मुझे इस चीज से किक मिलती है. स्टार्टिंग में होता ना कि बहुत स्पेशल फील कराते हो आप दूसरे को, तो उसने वैसा ही स्पेशल फील कराया कि, या जैसे वो किसी और को करा सकती थी अगर कोई और होता उसकी लाइफ में. उसने वैसे ही बात की, उसने वही सवाल थे. कभी भी ये नहीं लगा कि अच्छा वो अंकित तिवारी से बात कर रही है. कभी भी उसके दिल में, और मुझे भी उसने ऐसा फील नहीं कराया. Okay. तो मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगा, मुझे यही बहुत अच्छा लगा एक्चुअली. Okay, that's a wonderful quality. फिर शादी के बाद उसने बोला कि यार मैं तो तुमसे मिलने आई थी सिर्फ. एक पिक्चर क्लिक होती मैं चली जाती. What? अच्छा बताओ हुआ कैसे? Yeah, so my wife she's mechanical engineer और वो masters के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रही थी. उसकी फ्लाइट लाइट मिस हो गई थी. मुझे वो बीच का चंक मुझे इतना याद नहीं है. तो किसी रीजन से ऐसा था कि वो टाइमली बैंगलोर पहुंच जाएगी अगर वो फ्लाइट जा चुकी है, अगर वो ट्रेन से चली जाए. तो फ्लाइट मिस होना ही उसकी डेस्टिनी. हाँ, destiny. They say destiny. अगर वो फ्लाइट ले लेती तो ट्रेन में ना आती. तो फिर कहानी ये, हम इस विषय पर बातचीत नहीं कर रहे होते. बिल्कुल भी नहीं कर रहे होते. राइट. तो मेरी दादी जो है वो फ्लाइट से डरती हैं, तो उनको फ्लाइट में नहीं अच्छा लगता है. तो खैर वो जा रही थी कहीं पे, तो बीच में ये लोग मिले कहीं पे, तो बोला मेरी दादी ने बोला कि ऐसी ऐसी बात है, मेरा बेटा है अंकित, गाता बहुत अच्छा है. तो उस पल्लवी ने समझा ही नहीं कि ये अंकित वही अंकित हो सकता है, क्योंकि कोई भी अंकित हो सकता है. बाद में फिर फ़ोन नंबर लिया मेरी दादी ने उसका, बाद में बताया तो उसने बोला कि फ़ोटो भेजो, तो मेरी पिक्चर भेजी, तब उसको रियलाइज़ हुआ. फिर वहाँ पे धीमे धीमे बात आगे बढ़ी. तो एक तरह से देखा जाए, इट वॉज एन अरेंज मैरिज इन सम सेंस. ऑफ कोर्स, कोई डाउट ही नहीं है. सो व्हाट अकॉर्डिंग टू यू इज द मोस्ट ब्यूटीफुल थिंग अबाउट एन अरेंज मैरिज? ये डिपेंड करता है उस कपल पे कि वो कितना टाइम फोन पे स्पेंड करना चाहता है. फिर डिसाइड कर सकते हैं कि यार चलो अच्छा हमें लगता है कि हम शादी कर सकते हैं. लेकिन शादी हो जाने के बाद फिर वो जो डे बाय डे प्यार होता है, डे बाय डे आप समझते हो एक दूसरे को, स्लोली फॉल इन लव. हाँ, बहुत धीमे धीमे होता है, थोड़ा बहुत झिझकते हो, लड़ाई होती है, आप स्टेप बाय स्टेप वो हर एक चीज कर रहे हो,
इन्वॉल्व हो रहे हो, जान रहे हो, नेचर जान रहे हो, वो भी मेरा जान रही है, तो वो मुझे लगता है बहुत बहुत नाइस. दैट्स सो नाइस टू हियर रियली. या आप दोनों सोशल मीडिया पर बहुत क्रेजी वीडियोस पोस्ट करते हैं, मैंने भी देखे हैं, और मैं कहती हूँ लाइक दिस इज अ क्रेजी हैप्पी फन कपल. तो आप दोनों में से who has the better sense of humor and who's the wackier one, who's the funnier one? क्या आप दोनों में वो मस्ती मजाक? मैं थोड़ा सा सीरियस रहता था. She's brought this side out in you. Yeah, मैं रहता था सीरियस, और मैं अगर खुल रहा हूँ तो पता चला मैं अपनी फैमिली वालों से खुल रहा हूँ. और मेरी आई डोंट नो, मेरा ये बहुत यू नो एरोगेंस नहीं था, लेकिन मुझे बहुत झिझक होती थी बात करने में किसी से. कि जैसे अगर मैं आपसे पहली बार मिला था तो मैंने बहुत कम बात की होगी. तो मुझे ऐसा लगता था कि यार आप ये सोचोगे कि ज़्यादा बात कर रहा है. मैं बहुत सवाल करता था अपने आप से. तो फिर उसने काफ़ी कुछ मुझे खोला कि यार यू नो ऐसे वीडियो करते हैं, वैसे वीडियो करते हैं ये. तो फिर धीमे धीमे एक दूसरा साइड जिससे जिससे कि मैं बहुत कंफर्टेबल हो के किसी से भी बात कर पाऊँ, चाहे मेरी कैसी भी लैंग्वेज है, चाहे मैं किस भाषा में भी बात करता हूँ. तो उसने मुझे मेरे लिए कहा कि रिलैक्स, हम इंडिया में हैं और हम हर तरीके से जी सकते हैं, तो तुम बी काम, ऑलवेज अपने काम पे ध्यान दो और बस चिल रहो. तो आई थिंक वो क्रेडिट उसको जाता है. इन आवर इंडस्ट्री द प्रेशर इज इंटेंस, द वर्कर्स आर क्रेजी. आई एम नॉट काउंटिंग दिस लास्ट ईयर दैट्स गॉन बाय, लास्ट 8-10 मंथ्स दैट्स गॉन बाय. इट्स लाइक ये एक नॉर्मल इट्स नॉट अ 9-to-5 जॉब. तो शादी करते समय वर देयर एनी कंडीशंस लेड डाउन? Did she put any conditions down के ऐसे होना चाहिए, वैसे होना चाहिए? सबसे पहला सवाल ही मेरे दिमाग में जो आपने मुझसे पूछा यही आया था. तो I told her कि ऐसा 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 है, और you know मैं तुम जानती हो मुझे, मेरा क्या काम है. तो आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, तुम्हें बुरा लग सकता है कुछ चीज़ें. तो इन सब इतनी जब बातें की तो आज तक तो ऐसा नहीं आई है, और भगवान ना करे आगे भी आए, यही एक जवाब है मेरा. So the both of you have been blessed with a beautiful daughter, Arya. So what have you thought about? आजकल के parents ऐसा नहीं सोचते कि अब हमारा बच्चा बच्ची ये करेगा, ये बनेगा, ये करेगा, डॉक्टर, लॉयर, इंजीनियर, क्रिकेटर, म्यूजिशियन. आपने क्या सोचा है? What have you thought for your daughter? What do you think she's? How old is she? अभी होगी. December 28th को 2 साल की कंप्लीट होगी. कुछ इंक्लिनेशन दिखाया है मेरा बेटा. I'm quickly going to share. He loves music. Okay. Yeah, so he's inclined towards music. I knew that at age 2. कुछ कुछ इंक्लिनेशन दिखाया आर्या ने म्यूजिक की तरफ? So I don't know. ऐसा मुझे शायद लगता है कि ये कॉमन है हर बच्चों में कि म्यूजिक सबको पसंद आता है. यूट्यूब पे जितने भी कार्टून्स होते हैं जिसको देख के मम्मा खाना खिलाती है अपने बच्चों को, तो उसको बहुत समझती है, इंटरटेन होती है, खुद को करती है, अपने हम लोग को भी करती है. और मेरे शोज पे गई है, डिस्टर्ब नहीं किया है मम्मा को, बैठ के देखा है पूरा शो. तो यहाँ से ये कुछ चीज़ें दिखती हैं कि उसको म्यूजिक पसंद है, पसंद है. लेकिन अब यही उसका करियर में भी वो उसको यू नो आगे ले जाएगी, यू नेवर नो. तो मैंने ऐसा कुछ सोचा नहीं अभी. तो क्या पता बड़े होकर एथलीट भी बन सकती है, यू नेवर नो. एंड यू शुड एज पेरेंट्स लेट देम ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स डू व्हाटएवर दे वांट. वी नो अ लॉट मोर अबाउट अंकित्स लव एंड मैरिड लाइफ नाउ. इट्स टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक एंड आफ्टर दैट वी विल डैजल अंकित विद सम रियली फन गेम्स एंड हैव अ होल लॉट ऑफ लाफ्स. स्टे ट्यून्ड टू ओप्पो F17 प्रो प्रेजेंट्स द लव लाफ लिव शो ओनली ऑन द टाइम्स नेटवर्क. When someone says singers should not be in front of the camera. मेरे दुश्मन तू मेरी दोस्ती को तरसे, मुझे गम देने वाले तू मेरी तू हर खुशी को तरसे. Welcome back to Oppo F17 Pro presents the Love Laugh Live show with Mandira Bedi, and alongside me is Ankit Tiwari. It's time for yet another refreshing segment with Kingfisher Radler, the adult soft drink with a lemony twist. Cheers. Ankit, now we're going to play a game with you. Mm-hmm. It's called I Have Never. All right? In this game, what I'm going to do is I am going to give you some situations, okay? All right. And in the form of I Have Never statements, okay? And if you've done it, what you need to do is take a sip of this Kingfisher Radler lemony drink. All from right. This shot glass. Why any one of these shot glasses? Okay. Okay.
keeping it ready because you think you've done all these things I'm going to say. Okay. It's very simple and it's also very refreshing. It's a nice drink to drink, okay? Non-alcoholic drink to drink. Great. I'm just telling you. Okay. Here goes. Are you ready? Yeah. I have never stalked an ex-girlfriend on social media. No, I never. Never ever. Actually. Okay then. Fact. I have, but I'm not drinking. I'm not playing. You're on the receiving end. Okay. I have never re-gifted a gift. Okay. Okay. I have never lied about my age. No. I have never gone to a strip club. I don't know. What should I say? Say yes if you have. Okay. Drink it if you have. I have never broken a bone. No? No. Touch wood. Yeah. Never ever. I have never gone 24 hours without having a bath. Finish. Hmm. Okay. Yeah. Okay. So now for a few more questions. A lot of people don't know about that phone call with Bhatt Saab. Mm-hmm. Why don't you share that with us? मैंने फिल्म की थी साहब बीवी और गैंगस्टर उसकी सक्सेस पार्टी चल रही थी सो उन्होंने एक एक ही इज फ्रॉम लखनऊ मैंने उनको अपना बैंक सुनाया था अपने अपना अपने गानों का तो उन्होंने बोला कि यू नो यू शुड मीट भट्ट साहब तुम्हारे गाने में वो एक एक मूड जैसा विशेष फिल्म जैसा फील आता है yes. तो अच्छा मैंने ये सोचा कि बहुत ईजी है भट्ट साहब से मिलना और रियली आपने नंबर दिया और मैं फ़ोन करूंगा वो मेरा फ़ोन उठा लेंगे और मुझे बुला लेंगे ये मैं अपने आप से बात कर रहा था फिर एक वक्त पे मैंने ट्राई किया कि मैंने कहा चलो यू नो यही तो करने आया यार मिलेंगे सबसे yeah. और रिजेक्शन तो फिर चल ही रहा है तो यहाँ पे भी देखते हैं क्या होगा ज़्यादा मना कर देंगे उस नंबर पे मैंने कॉल किया बेल बची एक बार दो बार तीन बार फिर फ़ोन उठाया गया और उधर आवाज़ थी भट्ट साहब तो जब मैंने उनकी आवाज़ सुनी तो मैं वैसे ही नहीं बोल पाता था अच्छा तो मेरी तो और चिट्टी पिट्टी गुल हो गई तो मैंने कहा हेलो सर ऐसा ऐसा है थैंक गॉड कि जो मैंने फिल्म की थी दो फिल्म की थी दो दुनी चार एक फिल्म थी एक थी साबिर और गैंगस्टर वो फिल्म के बारे में उनको पता था तो उन्होंने मैंने उनको बोला कि सर ऐसी ऐसी बात है और मैंने ये काम किया है आई रियली वॉन्ट टू मीट यू मेरे कुछ कुछ बैंक हैं कुछ गाने वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ तो उन्होंने अपने नाम से बोला हाँ हाँ बड़े आराम से एकदम ठहर के आ जाओ मियाँ अंकित जिस तरह जो उनका अंदाज़ है तो मैंने कहा सर आप बताइए मैं कब आ जाऊँ ठीक है मैं बताता हूँ ऐसा ऐसा है मैं अभी ट्रैवल कर रहा हूँ मैं आऊँगा फिर बताता हूँ खैर कुछ वक्त बाद जब उन्होंने मुझे बोला कि तब फ़ोन करना मैंने उस दिन उनको फ़ोन किया तब भी वो शायद ट्रैवल कर रहे थे तो कुछ वक्त गया उन्होंने मेरे फ़ोन उठाए हमेशा जब भी मैंने किया और मैंने ज़्यादा फ़ोन नहीं किया जब वो बोलते थे तब मैं फ़ोन करता था फाइनली उन्होंने मुझसे बोला कि एक काम करो तुम्हारे जो तुम्हें लगता है कि 5 बेस्ट सॉन्ग्स हैं तुमने जो बना के रखे हैं तुम वो लाओ ज़्यादा मत लाना छठा गाना मत लाना सिर्फ 5 लाना ठीक है और एक काम करो मुझसे मत मिलो तुम मोहित सूरी से मिलो मोहित सूरी फिल्म बना रहा है मैंने कहा ठीक है सर जो वो बोल रहे थे मैं बात बात पर ठीक है कर रहा था फाइनली मैं विशेष फिल्म के ऑफिस जाता हूँ और मुकेश जी आते हैं मुकेश जी तो कहते हैं कि मतलब मैं अलग से बैठा हुआ दिख रहा था तो मुझसे पूछते हैं कि क्या काम है आपको किससे मिलना है मैंने कहा सर मोहित से मीटिंग है मेरी और उन्होंने मुझे बुलाया है फाइनली मोहित आता है शायद कुछ एडिट कर रहा था तो मैंने कहा हाय मोहित अंकित हाँ प्लीज़ कम अंदर चलो मैं गया और फिर मैंने एक सेटअप करके ले गया था पियानो ले गया था अपना ठीक है वो एक छोटा सा स्पीकर होता है जिसमें हम कनेक्ट कर लेते जी, हैं जी, जी. स्पीकर रखा पियानो रखा फिर मैंने अपना पहला गाना सुनाया था सुन रहा है ना तू रो रहा हूँ मैं जो कि मैंने हमारी भाषा में बोलते हैं सिर्फ मुखड़ा बनाया हुआ था तो मुखड़ा बना के मैं ले गया था मैं टोटल तो 5 गाने ले गया था पहला गाना मैंने ये सुनाया था और उसने ये एक गाना 5 बार सुना था तो मुझे ऐसा लगा कि मेरी टांग खींची जा रही है लिटरली मैं आपको बता रहा हूँ कि एक गाना आप मुझसे 5-5 बार 6 बार यू नो मैं गा रहा हूँ और आप एज ए डायरेक्टर सामने बैठे और आपके असिस्टेंट 5-6 लोग हैं और एक बार और गाना अंकित तुम मैं अंदर तो फील कर पता नहीं चल रहा था मुझे लगा मेरी टांग खींची जा रही है न्यू कमर है आया है और मस्ती कर रहे हैं आ गया फंस गया है लगा चलो खींचते हैं तो मुझे लगा यार
यार ये बहुत गलत हो गया, एक स्ट्रगल अलग होता है, बहुत ज़्यादा खींच लिया आज मेरी। मोहित ने मुझसे जाते जाते एक चीज़ कही कि गाना अंकित तेरा बहुत अच्छा है, कहीं देने से पहले ना मुझे फ़ोन ज़रूर करना, अभी अभी मेरे पास कोई सिचुएशन नहीं है, मेरी फिल्म एक कर रहा हूँ मैं जो कि ख़त्म हो चुकी है, आशिकी 2, तो गाने वाने सब हो गए, बट अगली फिल्म जब मैं करूँगा तो मैं डेफिनेटली तुम्हें बुलाऊँगा। तो वहाँ पे भी मेरा व्यू हो गया कि चलो ठीक है, डिसअपॉइंटमेंट ऑब्वियसली, हाँ मतलब बहुत, यस मुझे लगा था कि चीजें शायद हो रही हैं। तो सेकंड सॉन्ग, थर्ड सॉन्ग, फोर्थ सॉन्ग उन्होंने सुना भी नहीं, एक ही गाना सुना बस, पांच बार। हाँ, और उसने मुझसे बोला कि जाओ और जाके जैसे तुम गा रहे हो ना वैसे ही फोन पे गा के मुझे भेज दो। मैंने वही किया, मैंने ऐसे ऐसे करके घर पे गया, करके मैंने भेज दिया। 7 या 8 महीने बाद मुझे कॉल आता है कि वो अंकित तुम्हारा गाना था ना, एक रोने वाला ऐसा एक गाना था ना वो रोने रोने वाला, कौन सा था वो? मैंने कहा हाँ हाँ, कहते वो और टीम को पसंद आया है तो आशिकी 2 में वो गाना तुम्हारा है, भट्ट साहब तुमसे मिलना चाहते हैं, अगर आज फ्री हो तो आज आ जाओ। मैंने कहा कुछ काम भी नहीं था, फ्री था मैं। वाह, मैंने कहा मैं आता हूँ, कहते हाँ आ जाओ जो 1 घंटे में आ जाओ। अब इतनी अच्छी स्टोरी है, मेरा अगला सवाल भी इससे रिलेटेड है, लोग आपको सुन रहा है ना, तू सिंगर बुलाते हैं, दे डू ना, सो हाउ डू यू फील अबाउट दैट? ओके, सो मैं एक छोटी सी स्टोरी बताता हूँ। मैं दुबई एयरपोर्ट पे था, इंडिया वापस आ रहा था, तो जैसे ही मैं मतलब इमिग्रेशन के पास आ रहा था तो कुछ लोगों ने पिक्चर्स क्लिक की मेरे साथ, तो वहाँ सामने एक लड़की बैठी देख रही थी जो वहाँ पे बैठते ना, तो कुछ एक दो लोगों ने पिक्चर क्लिक्स किया, मैं आगे बढ़ा और उसने मेरा पासपोर्ट खोला, अंकित तिवारी फ्रॉम बॉलीवुड, ओके। तो तब भी इतना कुछ असर नहीं पड़ा, तो उसने बोला आप क्या क्या करते हैं? मैंने कहा मैं सिंगर एंड सुन रहा है ना तू जो गाना था वो मैंने गाया, तो अंकित तिवारी साइड हो गया, तो सुन रहा है तू लिटरली मेरा नाम से बुलाने लगी वो मुझे, तो मुझे ऐसा लगा मेरा सेकंड नेम है सुन रहा है ना तू। अंकित तिवारी तो मतलब ठीक है वो तो है ही, तो वहाँ पे फिर लिटरली मुझे सुन रहा है तू, सुन रहा है तू, एक्सक्यूज मी सुन रहा है तू, ऐसे हो गया लिटरली मेरे साथ ऐसा हुआ। सो इट्स टाइम नाउ टू प्ले अनदर स्मॉल गेम विद यू, वी आर गोना गिव यू सम सिचुएशंस एंड यू कैन डिस्क्राइब इट इन अ सॉन्ग और यू कैन डिस्क्राइब इट इन अ डायलॉग और यू कैन डिस्क्राइब इट इन एनी लाइन, ओके ओके, इट्स जस्ट देयर इज नो प्राइज टू बी वन और एनीथिंग लाइक दैट। या व्हेन समवन सेज सिंगर्स शुड नॉट बी इन फ्रंट ऑफ द कैमरा, मेरे दुश्मन तू मेरी दोस्ती को तरसे, मुझे गम देने वाले तू मेरी तू हर खुशी को तरसे। When SRK calls you and tells you you're singing his next song, मुझको भावे गलियां तेरी गलियां। अरे वाह। And when Rehman sir says that Ankit we are releasing your next song, दिल चीज तुझे दे दी। What a mind blowing segment that was with Ankit Tiwari, but what if I say there's much more to come? Don't move as we'll be back soon after the break only on Oppo F17 Pro presents the Love Laugh Live show only on the Times Network. Is it that people find you a little bit arrogant? Ye fact hai ki main meri koshish rehti hai ki main samne se jaake baat karu kisi se bhi, koi bhi hai. Us par ye galat fehmi kaisi hai, matlab logon ko kaise hui? Kyunki maine actually baat nahi ki. Welcome everyone back again to a very interesting conversation with Ankit Tiwari only on Oppo F17 Pro presents the Love Laugh Live show. And now it's time to take a stroll in the intricate life of Ankit Tiwari, for whom making music is his way of life. Ankit, you are someone who puts a lot of time, energy, effort to take your time with a project. Is it that people find you a little bit arrogant as a result of that? Yes, at times? Yes, yes. Yeah, I mean, I don't know ki reason kya hai. बट मुझे नहीं लगता कि ये रीज़न होगा कि मैं बहुत टाइम ले लेता हूँ या बट हाँ बहुत बारी ऐसा मेरे खुद के सुनने में आया कि मैं यूँ घमंडी हूँ जबकि आप नहीं हैं। मुझे तो लगता मैं नहीं हूँ, आप बताओ आपको लगता नहीं, है? ऐसा तो नहीं लगता मुझे। हाँ मतलब ये फैक्ट है कि मैं मेरी कोशिश रहती है कि मैं सामने से जाके बात करूँ किसी से भी, कोई भी है। उस पर ये गलत फहमी कैसी है, मतलब लोगों को कैसे हुई? क्योंकि मैंने एक्चुअली बात नहीं की, मैं एक्चुअली बात नहीं कर पाया, और ऐसा नहीं कि मैं चाहता नहीं था बात करना, मेरे दिमाग में रहता था कि सामने वाला पता नहीं बहुत जल्दी सोच लेते ना कि यार जज ना कर ले, पता नहीं कुछ भी ना सोच ले। यू नो बहुत बारी ऐसा किया है कि माहौल थोड़ा दूसरा हो गया, बट मैंने उस पर होमवर्क भी किया है
मेरी वाइफ ने बहुत हेल्प की उसमें, मेरी टीम ने बहुत बहुत पुश किया है मुझे उस चीज़ के लिए कि नो यू शुड टॉक, यू शुड इन्वॉल्व. वो मुझे पीआर एक्टिविटी पता ही नहीं होती थी कि क्या होता है, बाद में मुझे पता चला कि अच्छा पार्टीज में जाना चाहिए, ऐसा करना चाहिए. सो धीमे धीमे एक मेरी बहुत बुरी आदत है, मेरी आदत अभी भी है, मेरी जितनी भी पिक्चर्स में कम हंसता कम हूँ उसमें, बहुत सीरियस फेस रहता है. तो वो भी मुझे मना किया कि नहीं होना, हाँ नहीं करना चाहिए, आप यू नो तुम स्माइल करके पिक्चर्स डालो. तो बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जिंदगी में, लव लाफ और लिव लिव करना बहुत जरूरी है. बहुत जरूरी है ना. यस यस यस. आप वो यू वर टेलिंग अस द स्टोरी ऑफ हाउ योर सॉन्ग बिकेम अ पार्ट ऑफ आशिकी 2, बट बिफोर आशिकी 2 यू वर थिंकिंग ऑफ लीविंग मुंबई एंड गोइंग अवे, इज दैट राइट? हां या. व्हाई? तीन बार मैंने कोशिश की जाने की, कुछ क्योंकि मुश्किल वक्त में प्रॉब्लम्स थी, आई मीन नहीं हो पा रहा था और बहुत लोगों ने. Had you given up hope or you feeling very low? What was it? I mean, अपनी इंडस्ट्री में जो मेरे शायद क्लोज थे या हैं, उस वक्त कुछ और होंगे, आज कुछ और लोग हैं, तो वो लोग ऐसा बोलते थे कि अभी तो तुम आए हो यार, 10 साल कहीं नहीं गए. तो मैं कह रहा था 10 लिटरली 10 साल लग जाएंगे. हाँ 10 साल मतलब देखो 15-20 साल से लोग यहाँ बैठे, क्या कर पा रहे हैं? तो मुझे समझ नहीं आता था, मुझे ये लगता था कि अगर उसको 10 साल लगा है तो मुझे 5 लग सकता है या मुझे 15 लग सकते हैं, लेकिन 10 ही लगेगा, ये तो right. ये तो सही नहीं है ना. तो वही धीमे धीमे लगता था कि बहुत ज़्यादा यू नो बहुत ज़्यादा हार मिल रही है, या आपको उसके अलावा भी बहुत कुछ चीज़ें चल रही हैं, यू नो रहने का प्रॉब्लम है, खाने का प्रॉब्लम है, जाने का, वो लोकल ट्रेंड्स में बहुत डर लगता था मुझे, फिर जाना है कहीं पे तो उस पे जाना ही पड़ेगा आपको. तो फिर डिसाइड किया था कि यार अब मैं चला जाऊंगा. एंड देन आशिकी हैपेंड, एंड व्हाट वुड यू से चेंज द मोस्ट आफ्टर आशिकी 2 हैपेंड इन योर लाइफ? व्हाट इज द बिगेस्ट चेंज दैट केम इन योर लाइफ? वो अनकंडीशनल जो प्यार मिला है, वो आई थिंक सबसे बड़ी अचीवमेंट और चेंज वही है मेरे लिए. मैं अपने शहर में फ्रीली घूम नहीं सकता. लोग मुझे जानते हैं, मुझे प्यार करते हैं, जितने भी लोग हैं, मतलब जितने भी लोग चाहते हैं उनको मैं हमेशा से बोलता हूँ कि यू नो मेरी औकात से ज़्यादा प्यार दे दिया मुझे, जितनी शायद मेरी हैसियत भी नहीं थी. और मैं हमेशा थैंक्स बोलना चाहूँगा उन सबको. वो बहुत मतलब मेरी सबसे बड़ी अचीवमेंट ही वही है कि जो मुझे शायद मिले भी नहीं है, जो मुझे जानते भी नहीं, वो मुझे इतना प्यार करते हैं. You have a very special bond with your brother. Tell us about that. You say like he's almost like your shadow. He's always there for you and he has your back. Yeah, I mean, शुरुआत से हम साथ में ही रहे हैं और बहुत कुछ साथ में किया है. हमारा काम, हमारा साथ, सब कुछ एकदम साथ में ही रहा. तो स्पेशली रहेगा वो हमेशा दिल में. You said somewhere that hard work and humility make 90% of success. Make up 90% of success. And the remaining 10%, it comes from self-belief, faith in yourself. 100%. And luck. Timing and luck factor. मेरे लिए बहुत important है. किसी के लिए भी. वो पता नहीं होता. और वो plan भी नहीं कर सकते. But वो matter करता है. Do you think hard work can eliminate the luck factor completely? ये सब कुछ अपनी जगह है, but आपका due भी आपको मिलता जरूर है. तो मेरा luck आज काम नहीं कर रहा है. मेरा लग कल काम नहीं कर रहा है, लेकिन आज जो कुछ मैंने किया है वो मुझे किसी और टाइम पे इसका ड्यू मुझे मिल जाएगा. तो मैं इस पर भी बिलीव करता हूँ. बट हाँ, ये इमीडिएटली वाला चक्कर हो सकता है, बट हाँ आपका ड्यू मेरे से मेरा ड्यू कोई भी नहीं छीन सकता. What is due to you, no one can take away from. In recent years, you have swept away so many awards and you know, you got so much praise for your achievement. Sustaining that success. In your opinion, how hard is that? Very tough. मतलब ये सबसे पहली बात तो ये कि लोग आपको जान चुके हैं. तो अब ऐसा भी नहीं है कि अब आप उनको कुछ ऐसा दिखाना चाहते हो अपकमिंग जैसा कुछ, या ऐसा टैलेंट है वैसा टैलेंट है. नहीं, आपको जानते हैं कि अंकित ऐसा है, ये ऐसा है, ये वैसा है. उस मतलब उस पोजिशन पर टिकना वो टास्क है अपने आप में. और हमारी इंडस्ट्री में ये होता है कि एक बार प्रूफ नहीं करना पड़ता, आपको बार बार प्रूफ करना पड़ता है. बिल्कुल. एक गाने से नहीं होता. You are as good as your last album. You are as good as your last song. तो मेरा, you have to keep on at it and keep yourself up there. मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि मेरा जो अगला गाना है वो मेरा पहला गाना है. और मैं
जिस शिद्दत से उस गाने में था मैं उतना ही इन्वॉल्व हूँगा। ये शायद मेरे जैसे और भी म्यूजिशियन सोचते होंगे, कंपोजर सोचते होंगे, मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि यार ये मेरा इसमें ऐसा करेंगे, उसमें वैसा करेंगे, अब ऐसा करते हैं, वैसा करते हैं, तो ये बस मेरा। In some sense, this is like a parallel with us, with an athlete or a sports person. You are as good as your last performance. Yeah, always. बस अभी क्या खल रहा है, ये इतने ज्यादा रीमेक हो रहा है ना, तो आपकी हार्डवर्क भी आपको पीछे ले जा रही है। टाइमिंग की बात है, डिफरेंट अलग अलग दौर होते हैं ना लाइफ में। तो अब है हमारा अगला सेगमेंट जिसे कहते हैं बी द लाइट सेगमेंट। इट्स द ओप्पो बी द लाइट सेगमेंट एंड वी हैव सम क्वेश्चंस फॉर यू। एज अ सेलिब्रिटी यू आर ब्लेस्ड विद लव फ्रॉम सो मेनी फैंस फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड। ओवर द इयर्स यू हैव लेंट योर वॉइस एंड योर फेम टू मेनी सोशल कॉजेस, टू बी द लाइट, टू स्प्रेड द लाइट फॉर दोज हु आर लेस फॉर्चुनेट। Tell us which cause is closest to your heart. Okay, so during this lockdown, मैंने कुछ performance ऐसी दी हैं जहाँ I mean digitally performance ऐसी दी हैं जिससे शायद मैंने कहीं ना कहीं जाने अनजाने में contribute किया है। The recent lockdown has seen many people displaced or distressed, and we also saw many celebrities who worked day and night helping the underprivileged. Did you do something during this period to aid those in need? जो basic दाल चावल अनाज होता है वो कुछ घरों में कराया। हाँ, basic जो एक एक ज़्यादा ज़्यादा बड़ा amount नहीं, लेकिन हाँ छोटे-छोटे amount मैंने एक अलग-अलग लोगों को हम लोगों ने दिए। It's all the small amounts that add up. Yeah, so बहुत ही दुआएं, बहुत ही आशीर्वाद मिले और उनके चेहरे उस वक्त उनके चेहरे, क्योंकि मेरी भी बच्ची है, उनके भी बच्चे हैं, तो जब ये रियलाइज़ किया कि खाना भी नहीं, खाने का प्रॉब्लम है क्या यार, इतना प्रॉब्लम हो रहा है, तो फिर मैंने कहा नहीं नहीं यार, दिस इज़ रॉन्ग, मैं इनको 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 जानता हूँ, तो यहाँ तक तो मैं कर ही सकता हूँ, बाकी तो फिर एक एनर्जी है वो देख रही है। तो जहाँ तक मेरा डायरेक्ट एक्सेस था, हाँ शायद मैं अगर और पीछे पड़ता तो मैं कहीं और पहुँच सकता था, उतना शायद मैं नहीं कर पाया, लेकिन जहाँ तक मेरा एक्सेस था कि ये इतना मुझे पता है यहाँ प्रॉब्लम्स है, वहाँ तक हम गए और हमने वहाँ तक हमने किया कि हमें पता था कि ये सही हो रहा है। बिल्कुल करेक्ट। ऑल ऑफ अस हैव रोल मॉडल्स हु इंस्पायर अस टू बी द लाइट इन अदर पीपल्स लाइव्स। इज देयर समवन हु हैज इंस्पायर्ड यू टू बी द पर्सन दैट यू आर टुडे? एज एन इंस्पिरेशन, एनी रोल मॉडल who's done a lot, who's got a big heart, who's given a lot, any person like that that so you know? Okay, personal life mein main do logon se bahut inspire hu, wo hai Sachin Tendulkar and Rehman sir. Ankit, you're a beautiful person inside and out, and since you are the light for so many people and you have been the light for so many people during this lockdown as well, is Diwali hum chahte hain ki आप किसी की लाइफ में दिवाली बनो। एंड सो वी हैव दिस स्मॉल गिफ्ट फॉर यू फ्रॉम ओप्पो। इट्स एन ओप्पो F17 प्रो। इट्स द दिवाली एडिशन इन अ मैट गोल्ड। यू कैन गिफ्ट इट टू समवन यू लव एंड गेट अ वंडरफुल स्माइल ऑन देयर फेस। थैंक यू सो मच। आई मस्ट से दैट वाज एन इंटेंस सेगमेंट विद अंकित, बट आई विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर एंड फास्ट चार्ज द ओप्पो F17 प्रो। यू गाइस डू टेक अ शॉर्ट ब्रेक एंड कम बैक फॉर द फाइनल सेगमेंट ऑन ओप्पो F17 प्रो प्रेजेंट्स द लव लव लिव शो। भोकाल भोकाल मतलब एटीट्यूड, मतलब आप अपना भोकाल दिखाते हैं ना। भोकाल मत दिखाइए, यहां से जाइए। आई हैव टू से ये जो एपिसोड था ना एकदम चौकस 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 था। Welcome back guys to another mesmerizing episode of Oppo F17 Pro presents the Love Laugh Live Show. We're in the last segment here with Ankit Tiwari and we're going to end it with a bang. Okay. So, you're from Kanpur and we have a fun game for you. We have a few Kanpuriya slangs and you just have to tell us what the meaning is and then use it in a sentence. Okay. So, here goes. Labhed. Labhed matlab kisi cheez ke beech mein problem kar dena. Achha. एक सेंटेंस में यूज करके जैसे अबे मैं वहां जा रहा था, वो आके उसने लभेड़ कर दिया यार, प्रॉब्लम कर दी। हां मतलब ट्रबल कर दिया। चौकस चौकस किसी भी चीज की एक्स्ट्रा तारीफ करने के लिए यूज करते हैं। मान लो किसी लड़की के लिए बोलना हो तो यार वो रोली आई थी, चौकस लग रही थी यार, उफ। अच्छा चिकाई। तो चिकाई लड़का लड़की के लिए भी यूज कर सकता है, लड़की लड़का के लिए भी यूज कर सकती है। मस्ती होती चिकाई का मतलब।
तो यार कल मैं ट्यूशन में था यार, वो छोड़ा ही नहीं, उसने इतनी चिकाई करी परेशान हो गया मैं। अच्छा नाइस। भोकाल। भोकाल मतलब एटीट्यूड। अच्छा मतलब आप अपना भोकाल दिखाते हैं ना। भोकाल मत दिखाइए, यहाँ से जाइए। बोडम। बोडम मतलब स्टूपिड। अच्छा कैसे यूज करते हैं? यार मैं कल चला जाऊंगा, सोनू को भेज दूंगा। अब सोनू को मत भेजना, बावड़ा में एकदम। I have to say ये जो एपिसोड था ना एकदम चौकस था। Really, that was so much fun. Thank you for playing this game with us and being a part of this episode, Ankit. We learned so much about you. We got to know about your better half as well, and our viewers did the same. We wish you all the very best in whatever you do in life, for your future. And we hope that you continue to keep entertaining us the way you have. Thank you so much. Here's a small token. It's a lovely gift from our friends at Confluence. I hope you enjoy it. Thank you. And before we say goodbye, let's click a selfie with our Oppo F17 Pro at the wall behind. This phone has an ultra sleek design and its dual lens bokeh gives an amazing bokeh effect to pictures. So now you can take the perfect selfie portrait even with your friends. So, are you ready to flaunt? Come on. Let's do this. So, folks, that was another fabulous masala-packed episode. But we are not stopping here. We will be a part of your life in this festive season as well and come back next week with a new guest here on Oppo F17 Pro Presents the Love, Laugh, Live show only on the Times Network. Until then, this is me, Mandira Bedi, taking your leave. Ciao!